नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बबूल के 32 दिव्य औषधीय गुणों के बारे में। आयुर्वेद में बबूल को रोग नाशक गुणों से भरपूर माना गया है, जिसका उपयोग वर्षों से कई स्वास्थ्य समस्याओं में किया जाता रहा है। इस वीडियो में हम जानेंगे बबूल की छाल, पत्तियों, फली और गोंद के फायदे, उनके उपयोग और आयुर्वेदिक महत्व के बारे में। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। बबूल के 32 दिव्य फायदे, औषधीय गुण, उपयोग और दुष्प्रभाव। बबूल क्या है? ये कांटेदार पेड़ होता है। संपूर्ण भारतवर्ष में बबूल के लगाए हुए तथा जंगली पेड़ मिलते हैं। गर्मी के मौसम में इस पर पीले रंग के फूल गोलाकार गुच्छों में लगते हैं तथा सर्दी के मौसम में फलियां लगती हैं। बबूल के पेड़ बड़े व घने होते हैं। ये कांटेदार होते हैं। इसकी लकड़ी बहुत मजबूत होती है। बबूल के पेड़ पानी के निकट तथा काली मिट्टी में अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। इनमें सफेद कांटे होते हैं जिनकी लंबाई 1 सेमी से 3 सेमी तक होती है। इसके कांटे जोड़े के रूप में होते हैं। इसके पत्ते आंवले के पत्ते की अपेक्षा अधिक छोटे और घने होते हैं। बबूल के तने मोटे होते हैं और छाल खुरदरी होती है। इसके फूल गोल, पीले और कम सुगंध वाले होते हैं तथा फलियां सफेद रंग की 7 से 8 इंच लंबी होती है। इसके बीज गोल धूसर वर्ण, धूल के रंग का तथा इनकी आकृति चपटी होती है। बबूल के औषधीय गुण। बबूल कफ, बलगम, कुष्ठ रोग, सफेद दाग, पेट के कीड़ों मकोड़ों और शरीर में प्रविष्ट विष का नाश करता है। बबूल की गोंद, ये गर्मी के मौसम में एकत्रित किया जाता है। इसके तने में कहीं पर भी काट देने पर जो सफेद रंग का पदार्थ निकलता है, उसे गोंद कहा जाता है। बबूल सेवन की मात्रा। इसकी मात्रा काढ़े के रूप में 50 ग्राम से 100 ग्राम तक, गोंद के रूप में 5 से 10 ग्राम तक तथा चूर्ण के रूप में 3 से 6 ग्राम तक लेनी चाहिए। विभिन्न रोगों में बबूल के फायदे और उपयोग। 1. प्रवाहिका, पेचिश, ब्लडी डायरिया। बबूल की कोमल पत्तियों के रस में थोड़ी सी हरड़ का चूर्ण मिलाकर सेवन करना चाहिए। इसके ऊपर से छाछ पीना चाहिए। 2. प्यास, थर्स्ट, प्यास और जलन में इसकी छाल के काढ़े में मिश्री मिलाकर पिलाना चाहिए, इससे लाभ होता है। 3. अरुचि, एनोरेक्सिया। बबूल की कोमल फलियों के अचार में सेंधानमक मिलाकर खिलाने से भोजन में रुचि बढ़ती है तथा पाचन शक्ति बढ़ जाती है। 4. कान के रोग, एयर डिजीजेस। बबूल के फूलों को सरसों के तेल में डालकर आग पर पकाने के लिए रख दें। पकने के बाद इसे आग पर से उतारकर छानकर रख लें। इस तेल की 2 बूंदें कान में डालने से कान में से मवाद का बहना ठीक हो जाता है। 5. कान का दर्द, एक रुई की एक लंबी सी बत्ती बनाकर उसके आगे के सिरे में शहद लगा दें और उसमें लाल फिटकरी को पीसकर उसका चूर्ण लपेट दें। इस बत्ती को कान में डालकर एक दूसरे रुई के फाये से कान को बंद कर दें। ऐसा करने से कान का जख्म, कान का दर्द और कान से मवाद बहना जैसे रोग ठीक हो जाते हैं। 6. पीलिया, जॉन्डिस। बबूल के फूलों को मिश्री के साथ मिलाकर बारीक पीसकर चूर्ण तैयार कर लें। फिर इस चूर्ण की 10 ग्राम की फनकी रोजाना दिन में देने से ही पीलिया रोग मिट जाता है। बबूल के फूलों के चूर्ण में बराबर मात्रा में मिश्री मिलाकर 10 ग्राम रोजाना खाने से पीलिया रोग मिट जाता है। 7. सुजाक, गोनोरिया। बबूल की 10 से 20 मुलायम पत्तियों को एक गिलास पानी में भिगोकर आसमान के नीचे रखें और सुबह उस पानी को छानकर पिएं। इससे सुजाक रोग और पेशाब की जलन में आराम मिलता है। 30 ग्राम बबूल की मुलायम पत्तियों को रात भर पानी में भिगोकर सुबह मसलकर और छानकर उसमें गर्म घी मिलाकर रोगी को पिलाएं। दूसरे दिन भी ऐसा ही करें। तीसरे दिन घी मिलाना छोड़ दें और 4 से 5 दिन इसका हिम रोगी को पिलाने से सुजाक रोग में लाभ मिलता है। बबूल के 5 से 10 पत्तों को 1 चम्मच शक्कर और चम्मच काली मिर्च के साथ अथवा 5 से 6 अनार के पत्तों के साथ पीसकर छानकर पिलाने से सुजाक रोग मिट जाता है। 8. कमर में दर्द, बैक पेन। बबूल की छाल, फली और गोंद बराबर मिलाकर पीस लें। 1 चम्मच की मात्रा में दिन में 3 बार सेवन करने से कमर दर्द में आराम मिलता है। बबूल के फूल और सज्जी बराबर मात्रा में मिलाकर सुबह सूरज उगते समय 1 ग्राम की मात्रा में खाने से कमर दर्द में आराम होता है। 9. पसीना अधिक आना, एक्सेसिव स्वेटिंग। बबूल के पत्ते और बाल हरड़ को बराबर बराबर मात्रा में मिलाकर बारीक पीस लेते हैं। इस चूर्ण की सारे शरीर पर मालिश करते हैं और कुछ समय बाद रुककर स्नान कर लेते हैं। नियमित रूप से यह प्रयोग करते रहने से कुछ समय बाद पसीने का आना बंद हो जाता है। 10. घाव, वूंद। बबूल के पत्तों का लेप घावों को भरता है और गर्मी की सूजन को दूर करता है। 11. खांसी, कॉफ। बबूल का गोंद मुंह में रखकर चूसने से खांसी ठीक हो जाती है। बबूल की छाल को पानी के साथ काढ़ा बनाकर पीने से खांसी दूर हो जाती है। 12.
पायरिया प्योरिया बबूल की छाल का काढ़ा बनाकर गरारे व कुल्ला करने से पायरिया रोग में लाभ होता है। 13 कनीनिका प्रदाह बबूल के पत्तों के काढ़े को उबालकर गाढ़ा कर ले। इस गाढ़े काढ़े में शहद को मिलाकर आंखों में रोजाना 3 से 4 बार लगाने से कनीनिका प्रदाह, व्रण, घाव या धलका रोग, आंखों से पानी आना पूरी तरह से दूर हो जाता है। 14 गुदा पाक बबूल की छाल का काढ़ा बनाकर गुदा को रोजाना 3 से 4 बार धोएं। रोजाना इससे गुदा को धोने से गुदा पाक जल्दी ठीक हो जाता है। 15 उरक्षत सीने में घाव 10 ग्राम बबूल की मुलायम पत्तियां, 10 ग्राम अनार की पत्ती, 10 ग्राम आंवला और 6 ग्राम धनिया लेकर रात को ठंडे पानी में भिगो देना चाहिए। इसे सुबह मसलकर और छानकर इसमें थोड़ी सी मिश्री मिलाकर रख लेते हैं। ये पानी दिन में 3 से 4 बार पीने से मुंह से खून का आना बंद हो जाता है। 16 जीभ और मुंह का सूखापन मुंह व जीभ का सूखापन खत्म करने के लिए बबूल की गोंद मुंह में रखकर चूसें। इससे मुंह का सूखापन पूरी तरह से ठीक हो जाता है। 17 जीभ की सूजन और जलन बबूल की मुलायम पत्तियों को पीसकर पानी में मिलाकर पिएं। इससे गर्मी अथवा सर्दी के कारण मुंह में छाले, जीभ सूखना तथा जीभ पर दाने हो जाने की बीमारी दूर हो जाती है। 18 मसूरों का फोड़ा 1 ग्राम भुनी सुपारी का चूर्ण, 1 ग्राम फिटकरी, 2 ग्राम सेलखड़ी एवं 1 ग्राम कत्था को मिलाकर बारीक पाउडर मंजन बना लें। रोजाना 2 से 3 बार मंजन करने से मसूड़ों का दर्द और फोड़े खत्म हो जाते हैं। मसूड़ों का रोग मसूड़ों की सूजन तथा गले के दर्द में बबूल की छाल का काढ़ा बनाकर कुल्ला करें। इसके रोजाना प्रयोग से मसूड़ों का रोग ठीक हो जाता है। हिचकी का रोग 500 मिलीलीटर पानी में बबूल के कांटे को पकाएं। जब 3 हिस्सा पानी जल जाए तब इसे छानकर रोगी को पिलाएं, इससे हिचकी में लाभ होता है। बबूल के सूखे या गीले कांटों को आधा किलो पानी में डालकर उबाल लें। 250 मिलीलीटर पानी शेष रह जाने पर उसमें शहद मिलाकर पीने से हिचकी दूर हो जाती है। 19 पेशाब का अधिक मात्रा में आना बबूल की कच्ची फली को छाया में सुखाकर उसे घी में तलकर पाउडर बना लें। इस पाउडर की 3 से 3 ग्राम मात्रा रोजाना सेवन करने से पेशाब का ज्यादा आना बंद होता है। 20 बवासीर अर्थ पाइल्स बबूल के बांदा को काली मिर्च के साथ पीस लें। इस मिश्रण को पानी के साथ रोजाना सुबह शाम पीने से बवासीर में खून का निकलना बंद हो जाता है। 21 मधुमेह के रोग डिजीजेस बबूल की कोमल पत्तियों को सिल पर पानी के साथ पीस लें, साथ ही उसमें 4 से 5 काली मिर्च भी डाल दें और छानकर सुबह शाम पिएं। इससे मधुमेह के रोग में लाभ होता है। 3 ग्राम बबूल के गोंद का चूर्ण पानी के साथ या गाय के दूध के साथ दिन में 3 बार रोजाना सेवन करने से मधुमेह रोग में लाभ पहुंचता है। 22 मोटापा दूर करने के लिए बबूल के पत्तों को पानी के साथ पीसकर शरीर पर लगाने से मोटापे के रोग में लाभ होता है। 23 बिस्तर पर पेशाब करना बबूल की कच्ची फलियों को छाया में सुखाकर घी में भूनकर उसमें मिश्री मिलाकर 4-4 ग्राम की मात्रा में सुबह और शाम गर्म दूध के साथ पीने से बिस्तर पर पेशाब करने का रोग ठीक हो जाता है। 24 हाथ पैरों में पसीना आना बबूल के पत्ते को पीसकर उसमें हरड़ का चूर्ण मिलाकर रोजाना मालिश करने से हाथ पैरों में पसीना आना बंद हो जाएगा। बबूल के सूखे पत्ते को हाथ पैरों पर मलने से भी लाभ होता है। 25 नहरुआ स्यानु नहरुआ को बबूल के बीजों के साथ पीसकर घाव पर लेप करने से रोगी को लाभ मिलता है। 26 हाथ पैरों के फटने पर फटी एड़ी या हाथ की घायों में कीकर की पिसी हुई गोली देने से लाभ मिलता है। 27 कुष्ठ कोढ़ 30 ग्राम बबूल की छाल का हिम शरबत बनाकर पीने से कोढ़ रोग समाप्त हो जाता है। 28 होठों के लिए बबूल की छाल का चूर्ण बनाकर होठों पर लगाने से होठों के छाले और उपदंश मिट जाता है। 29 जलने पर बबूल की गोंद को पानी में घोलकर शरीर के जले हुए भाग पर लगाने से जलन दूर हो जाती है। 30 लिंगोद्रेक चोर्दी 3 ग्राम कीकर बबूल की गोंद को मिश्री के साथ रोजाना सुबह शाम सेवन करने से 3 दिनों में ही लिंगोद्रेक चोर्दी रोग दूर हो जाता है। 31 सिर का दर्द पानी में बबूल का गोंद घिसकर सिर पर लगाने से सिर का दर्द दूर हो जाता है। 32 विंसेंट एंजाइना के रोग में बबूल की छाल को पीसकर पानी में मिलाकर काढ़ा बनाकर उससे गरारे करने से विंसेंट एंजाइना के रोग में आराम आता है। बबूल की गोंद के फायदे बबूल की छाल के काढ़े से 2 से 3 बार गरारे करने से लाभ मिलता है। गोंद के टुकड़े चूसते रहने से भी मुंह के छाले दूर हो जाते हैं। 50 ग्राम गोंद बबूल का 100 ग्राम हरड़ 50 ग्राम पोस्ते की डोडी को पीसकर देशी घी में भूनकर रख लें, फिर इसमें 250 ग्राम मिश्री को मिलाकर 10 ग्राम की मात्रा में सुबह और शाम पीने से आंव का आना बंद हो जाता है। ध्यान रहे कि छाछ, दूध और चावल का सेवन करें।
100 ग्राम बबूल का गोंद कढ़ाई में भूनकर चूर्ण बनाकर रख लेते हैं। इसमें से 10 ग्राम की मात्रा में गोंद मिश्री के साथ मिलाकर सेवन करने से मासिक धर्म की पीड़ा, दर्द दूर हो जाती है और मासिक धर्म नियमित रूप से समय से आने लगता है। बबूल के 10 ग्राम गोंद को 1 गिलास पानी में डालकर उसकी पिचकारी देने से मूत्राशय की सूजन, सुजाक की जलन दूर हो जाती है। बबूल की गोंद को 3 ग्राम से लेकर 6 की मात्रा में दिन में सुबह और शाम पीने से अतिसार में लाभ होता है। 10 ग्राम बबूल के गोंद को 50 मिलीलीटर पानी में भिगोकर मसलकर छानकर पिलाने से अतिसार और रक्तातिसार मिट जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको बबूल के औषधीय गुणों और फायदों से जुड़ी यह जानकारी उपयोगी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि आपको हेल्थ, आयुर्वेद और घरेलू नुस्खों से जुड़ी ऐसी ही जरूरी जानकारी आगे भी मिलती रहे। धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में।